Hi guys, welcome to my channel Arya Life and Art. This channel is about life knowledge, fitness, health and cooking, beauty blogs, including celebration blogs, including shopping blogs and traveling blogs and cooking, literature, meditation, health and secrets and much more interesting things. So please subscribe to my channel and hit the bell button so you can get easily the notification of my latest videos and updates. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक क्विक रिव्यू जो कि नेचर एसेंस गोल्ड किट का है। और ये गोल्ड किट बहुत ही अच्छी है, तो आज मैं आपको इसका क्विक रिव्यू दूंगी। और अगर आपके पास इनफ टाइम नहीं है पार्लर जाने का, तो पार्लर के लिए आप कैसे पार्लर जैसा ग्लो घर पे ले सकते हैं इस किट की मदद से। सो आई एम गोइंग टू टेल यू and giving you a quick review of this Nature Essence Gold Facial Kit. So let's start it. तो ये नेचर की एसेंस गोल्ड किट है, मिनी गोल्ड किट, और ये एरोमा थेरेपी ब्यूटी सॉल्यूशन है। तो ये इसके साथ कॉम्बो ऑफ़र था और इसके साथ मुझे सनबैन का सनस्क्रीन लोशन फ्री मिला है। मैंने पहले भी इसका सनस्क्रीन यूज़ किया है, बहुत अच्छा है, सारी स्किन के लिए है, ऑयल स्किन टाइप है, बहुत अच्छा स्किन सनस्क्रीन है। और इस पैक के पीछे देखिए आप सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है सब कुछ। और ये इसका पूरा इन्फॉर्मेशन है, ये 250 रुपये का है, मैन्युफैक्चरिंग डेट एंड बैच नंबर एंड ऑल दिस आप देख सकते हैं इसके पीछे। मैं इसे ओपन करके दिखाती हूँ आपको कि ये कैसा लगता है। ये देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है, ये पैकेजिंग इसकी बहुत सुंदर है। और ये देखिए 4 ट्यूब आपको मिलता है इस किट में, और उसके साथ ये मुझे SPF 30 सनबैन का फ्री में मिला है सनस्क्रीन। ये सनस्क्रीन मैं पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ, लेकिन अभी ये मुझे फ्री में मिल गया है इसके साथ। तो ये मैं आपको दिखाती हूँ, इसकी जो फ्रेगरेंस है वो बहुत अच्छी है और सारी स्किन के लिए ये अच्छा है। SPF 30 है, बहुत ही अच्छा है। मैं लगा के दिखाती हूँ आपको, बहुत ही जेंटल है, कितना टेक्सचर इसका इतना अच्छा है, बहुत ही अच्छा है ये। तो ये आपको मिलता है इस किट के साथ फ्री में। और अब मैं आपको दिखाती हूँ दूसरी ट्यूब। ये मसाज जेल और ये सब भी इसके साथ स्क्रबिंग, ये सारे स्टेप बाय स्टेप आपको करने हैं। 4 स्टेप है इसके पीछे लिखे हुए हैं, पैकेजिंग के पीछे लिखे हुए हैं। मैं आपको एक कोई स्टेप करके दिखाती हूँ। मैं इसको ओपन करके आपको लगा के दिखाती हूँ अपने हाथ में। तो ये चारों स्टेप है, किट है, स्क्रबिंग है। तो ये मसाज जेल है, इसे मैं लगा के दिखाती हूँ आपको अपने हाथ पे। ये देखिए ये कितनी सुंदर इसकी पैकेजिंग है। और अब मैं इसे खोल के आपको अपने हाथ पे लगा के दिखाती हूँ। ये बहुत सॉफ्ट है और बजट फ्रेंडली है। और अगर आप पार्लर नहीं जाना चाहते हैं, पार्लर जाने का जो टाइम है वो बचाना चाहते हैं, या फिर अभी आपका उतना बजट नहीं है बट आपको गोल्ड फेशियल किट चाहिए, मतलब कि गोल्ड फेशियल करना है, उसका लुक चाहिए, तो आप ये किट खरीद सकते हैं। और इस किट से आसानी से अपने घर में जो आपका ये गोल्ड फेशियल है आप कर सकते हैं। आपको पार्लर में टाइम देने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, कितना शाइनी है, और एकदम सिंपली ये मसाज हो रहा है। सर्कुलर मोशन पे आपको इसी तरीके से अपने फेस पे मसाज करना है। और देखिए 3 से 4 मिनट तक आपको इसका मसाज करना है। 5 मिनट तक जनरली आप करते हैं, आपको पता है कि कोई भी मसाज क्रीम होती है वो 5 मिनट तक तो मसाज की ही जाती है फेस पे। तो ये देखिए कितना शाइनी लग रहा है, एकदम सॉफ्ट है और सारी स्किन के लिए अच्छा है ये। मेरी स्किन नॉर्मल है, तो मुझे इतना केयरिंग नहीं होना पड़ता है किसी भी चीज़ में। ये देखिए कितना सॉफ्ट है ये, और ये बिल्कुल इतना शाइनी लग रहा है मेरा हाथ, और एकदम सॉफ्ट हो गया है। ये देखिए कितना ब्राइट हो गया है, बिल्कुल गोल्ड फेशियल का जो लुक होता है, जो उसका निखार होता है, उस तरह का निखार आपको इस किट की हेल्प से मिल जाएगा घर पे अपने, और आप इजीली कर सकते हो। उसके बाद आप इसे कॉटन पैड से साफ़ कर लीजिए या फिर पानी से धो लीजिए। ये देखिए कैसा ग्लो करेगा। तो ये देखिए ये वाला हाथ देखिए और ये वाला हाथ देखिए, फ़र्क बिल्कुल सामने है। ये
आज मेरा ट्राइपॉड टूट गया तो मुझे थोड़ा सा वीडियो शूट करने में प्रॉब्लम हो रही है। आई होप कि मैं फिर से एक ट्राइपॉड जल्दी से ले लूँ। और ये देखिए, ये आपकी चारों किट है, तो स्टेप बाय स्टेप आपको चारों किट करनी है। पहला स्टेप जो है वो स्क्रबिंग का है, दूसरा मसाज क्रीम, तीसरा नरिशिंग मसाज जेल जो कि मैंने आपको लगा के दिखाया, और ये स्क्रब है जो कि मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार स्क्रबिंग भी करके। फ्रेंड्स, जब भी आप स्क्रब करें तो उसे बहुत ही नेचुरल यानी कि बहुत ही हल्के हाथों से अपने फेस पे करें, क्योंकि अगर आप स्क्रबिंग को बहुत तेज़ी से करते हैं अपने फेस पे तो आपको इरिटेशन होती है और बहुत पिंपल्स हो जाते हैं। तो स्क्रबिंग को हमेशा हल्के हाथों से अपने फेस पे करिए, क्योंकि स्क्रबिंग से वो हमारे स्किन में जो इरिटेशन होती है वो स्क्रबिंग से हो जाती है। बहुत लोग हार्ड तरीके से करते हैं, बहुत ज़्यादा फेस को अंदर दबा देते हैं, तो वो भी नुकसान करता है, वो अच्छा नहीं होता है हमारे फेस के लिए। तो हल्के हाथ से मसाज कीजिए, बिल्कुल सर्कुलर मोशन में। मैं आपको इसको अपनी फिंगर में ही करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, आपको स्क्रबिंग करनी है कम से कम 5 मिनट तक, और फिर उसके बाद आप कॉटन से इसे साफ़ कर लीजिए या फिर ठंडे पानी से धुल लीजिए। ये देखिए, ये वाला फिंगर देखिए और ये वाला फिंगर देखिए। तो ये गोल्ड किट मुझे बहुत अच्छी लगी है, आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं अगर आपका बजट अलाउ नहीं कर रहा है आपको गोल्ड फेशियल कराने का। ये बिल्कुल बजट फ्रेंडली है और टाइम भी आपका सेव होता है। पार्लर में आपको घंटों लगता है, ये कोई भी फेशियल कराते हैं तो घंटों लगता है, तो आप घर पे आसानी से इस किट के हेल्प से फेशियल कर सकते हैं। और इसके साथ कुछ ना कुछ आपको हमेशा फ्री मिलता है, चाहे वो स्क्रब हो गया या फेस पैक हो गया। पीछे देखिए, इसकी सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, इसको कैसे कितने देर तक अप्लाई करना है, कौन सा स्टेप पहले करना है, तो इसमें सब कुछ दिया हुआ है। यू कैन रीड दिस। एंड पहले स्क्रबिंग करनी है, मसाज क्रीम, फिर देन मसाज जेल, देन पैक, तो ये सब कितने देर तक लगाना है ये भी दिया है इसमें टाइमिंग। और ये बहुत ही अच्छी ये किट है, मुझे अच्छी लगी, आप इसे ट्राई कर सकते हैं। और साथ ही इसके साथ कुछ ना कुछ हमें फ्री मिलता है, जैसे फेस पैक हो गया या कुछ भी, या सनस्क्रीन हुआ, या अगर ठंडियों का दिन ठंडी का दिन है सॉरी, तो आपको वो भी मिलेगा। तो इसका थम्स अप तो बनता है, आप इसका रिव्यू देखें तो आपको अच्छा लगेगा। ये आप एक बार इसे ट्राई करके ज़रूर देखिए। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।